साथियों, गृह प्रवेश भी कई तरह से होता है। एक गृह प्रवेश ऐसा होता है जिसमें नया मकान आपने बनाया, उसमें आपने प्रवेश कर लिया। एक ऐसा होता है कि आप किराए के मकान में जा रहे हैं, फ्लैट में जा रहे हैं, अपार्टमेंट में आपने किराए पर जाना है। ठीक है, किराए पर कौन कौन जाते हैं? वो जिनका अपना मकान होता नहीं या फिर कहीं दूर के रहने वाले होते हैं, नौकरी पर आए होते हैं, फ्लैट अपार्टमेंट में ले लेते हैं किराए पर, कोई बुराई नहीं है। और ऐसा भी होता है कि आपने जो है पुराना मकान अपना ठीक कराया था और वो ठीक करने में समय बहुत लगा, 3-4-6 महीने लग गए, और इतने समय के लिए आप कहीं और जाकर के आसपास वहाँ पर आपने किराए पर मकान ले लिया और वहाँ रहना शुरू कर दिया। फिर से अपने ही मकान में आएंगे रेनोवेशन के बाद। इनकी जो तारीखें होती हैं गृह प्रवेश के लिए, ये थोड़ी सी डिफरेंट होती हैं, लेकिन भरपूर आपको मिल जाएंगे इसमें मुहूर्त। और हमारी जो श्रृंखला चल रही है ये मुहूर्त के बारे में चल रही है। साथियों, अगर जानना चाहेंगे पुराने घर में प्रवेश के लिए तो ये वीडियो आपके लिए गोल्डन बनने वाली है। डॉक्टर आनंद भारद्वाज, वास्तुशास्त्र के एनसाइक्लोपीडिया। नमस्कार साथियों, बहुत बहुत हार्दिक अभिनंदन, हार्दिक स्वागत आप सबका आपके चैनल पर। आज हम लाए हैं अपनी श्रृंखला की चौथी वीडियो। ये श्रृंखला कौन सी चल रही है? ये भूमि पूजन, गृह प्रवेश और इसके अलावा जितने भी और होते हैं वो सब के सब मुहूर्त, वो सब के सब क्रियाएं, वो सब के सब अनुष्ठान जिसका संबंध वास्तुशास्त्र से होता है, वो सब आपको बता रहे हैं बम्पर टू बम्पर, लाइन लगाकर एक के बाद एक एक चीज आपको बता रहे हैं विस्तार से, ताकि आपके मन में कोई दुविधा ना रहे। ये देखिए आपके सामने आया वीडियो नंबर 4 उसी श्रृंखला का, जिसमें 6 वीडियो आने हैं। इसमें हम बताएंगे कि पुराने मकान के अंदर अगर आपने एंटर करना है तो क्या ध्यान देना है, कौन कौन सी तारीखें इसके लिए आपको मिलेंगी। साथियों, इसमें हमने बताया है कि रेनोवेशन के बाद आप आते हैं या अपने किराए के मकान में आते हैं तो वो आपको जो है पता चलेगा। ये देखिए, ये सब लिस्ट हमने दी है, वो कौन कौन से वीडियो आएंगे। 6 वीडियो हमारे आएंगे मुहूर्त के बारे में। उसके बाद 2 मुहूर्त आएंगे विधियों के बारे में, कौन सी विधि कैसे की जाती है, क्या सिस्टम में क्या करना चाहिए, वो भी वीडियो इसके बाद आपके पास आएंगे। अब हम देखिए, इससे पहले वीडियो आ गए, आपने देखा है, पिछले 1 हफ्ते के अंदर ये तीनों वीडियो आ चुके हैं ऊपर वाले, नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3। अभी आज हम दे रहे हैं आपको चौथा वीडियो। ये है पुराने मकान में या किराए के मकान में या रेनोवेशन के बाद आते हैं तो आपने क्या क्या ध्यान देना है, कौन सी तारीखें आपको मिलने वाली हैं, ये जानना भी आपके लिए ज़रूरी है। परिवार के साथ आप कहीं शिफ्ट हो गए थे और अब इसमें आएंगे अपने मकान में रेनोवेशन के बाद में, या फिर किराए के मकान में जा रहे हैं आप किसी भी कारण से, और हमारी आपको पूरी शुभकामनाएं। अगर इस बार किराए के मकान में जा रहे हैं तो अगला साल आपको आपकी अपनी कोठी में, आपके अपने मकान में गृह प्रवेश करवा दे। अब आप नोट करेंगे, ये सब की सब तारीखें, ये सब के सब हैं शुभ मुहूर्त पुराने घर में आने के लिए। पुराना घर आपका अपना, किराए का या रेनोवेशन के बाद। ये देखिए, इसमें आप ये देख रहे हैं तारीखें बहुत मिल रही हैं। मैंने लिखा भी है कि यहाँ पर जो है बहुत भरपूर तारीखें मिलेंगी। इसमें नए मकान में गृह प्रवेश के लिए तारीखें बहुत ज़्यादा नहीं है, कम है इसकी तुलना में, है तो उसमें भी बहुत, लेकिन इसमें आपको भरपूर तारीखें मिलती हैं। और एक बात नोट कर लेना, क्योंकि जो किराए के मकान के लिए मुहूर्त निकाले जाते हैं उसमें ध्यान होता है, ज़्यादा ध्यान होता है हमारा कि 1 तारीख, महीने की 1 तारीख में, 2 में, 3 में, 4 में, इसमें ज़रूर कोई ना कोई अच्छा शुभ मुहूर्त निकालें और कोई अच्छा समय देख करके वो ज़रूर आपको दें, ताकि क्योंकि आपने 1 तारीख को मकान के अंदर एंटर होना होता है किराए के मकान में। ये देखिए, रेनोवेशन के बाद में आपने ये तारीखें नोट करनी है। जनवरी के अंदर बहुत तारीखें हैं। जनवरी 2025 में देख रहे हैं 1, 15, 18, 20, 22, 23, 24, 30, 31, इस तरह से फरवरी में लाइन लगी पड़ी है, मार्च में भी है, खूब मिल रही है। और मैंने फिर से पहले बता दूं मैं आपको, जो नवरात्रे होते हैं, 9 दिन के नवरात्रे होते हैं, अष्टमी होती है, उसके बाद नवमी होती है, 1 साल में 2 बार आते हैं। एक आते हैं चैत्र के महीने में जिसको बोलते हैं ग्रीष्मकालीन, और एक होते हैं शरदकालीन, जो कि इन दिनों में चलते हैं, सर्दियों के दिनों में। आमतौर पर ये जो नवरात्रे होते हैं आमतौर के ऊपर ये सितंबर अक्टूबर में आया करते हैं। ये देखिए, ये तारीखें हर महीने की मिल रही हैं, खूब तारीखें, कोई कमी नहीं है, भरपूर है। खुश हो रहे होंगे, प्रसन्न होना चाहिए आपको जानकर के बहुत सारे मुहूर्त मिल रहे हैं, लेकिन सितंबर के महीने में कोई भी मुहूर्त नहीं मिल रहा है। कारण क्या है कि बहुत बार तारा डूबा होता है, शुक्रास्त होता है, बहुत बार बृहस्पति जय गुरु अस्त होता है, बहुत से कारण होते हैं। अब इसमें एक्सप्लेन नहीं कर पाएंगे, वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। इसके बाद में 22 सितंबर से ये जो आप देख रहे हैं शरद नवरात्रि भी आते हैं। मतांतर लिखा जाता है हमेशा
क्योंकि इसमें क्या होता है कि नवरात्रों में बहुत सी ऐसी परंपराएं होती हैं, ऐसी संस्कृति, ऐसे लोग होते हैं, हमारे देश में ऐसे स्थान है जो कि उसमें उसको शुभ मुहूर्त में मानते हैं, और कुछ लोग उसको जो है शुभ तो सभी मानते हैं, लेकिन उसमें वो डेट अगर नहीं मिलती है जिसमें कि हमें योग मिलता है, तिथि मिलती है, दिन मिलता है, वार मिलता है, नक्षत्र मिलता है, अगर वो नहीं मिल रहे हैं तो उसमें वो प्रवेश नहीं करते, उसे आगे पीछे कर लेते हैं। ये देखिए, इसके बाद में ये आता है नवमी आएगी, अक्टूबर के महीने में नवमी आएगी, उसके बाद में दशहरा बहुत अच्छा माना जाता है इन शुभ कामों के लिए, इसमें भी एंट्री कर सकते हैं ये सब डेट। इसके बाद दिसंबर के महीने में सिर्फ आवश्यक परिस्थिति में 4 दिसंबर स्थानिक समय विचार करके और 12 दिसंबर अभिजीत मुहूर्त में, ये 2 दिन आपको मिल सकते हैं, लेकिन इसमें आपको टाइम का बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। आपके जो भी आपके पंडित जी हैं, आपके द्विज हैं, आपके जो आपके घर में पूजा पाठ कराने के लिए आते हैं, या जो ज्योतिष के वहाँ पर जानकार हैं आपके आसपास, उनसे ये सही समय अपनी जन्म तिथि के हिसाब से, राशि के हिसाब से जरूर पता कर लेना। साथियों, पुराने घर में गृह प्रवेश के लिए आपको बहुत सारे मुहूर्त हमने बताए हैं। मुझे लगता है कि आपको वीडियो पसंद आया, और जो जानना चाह रहे थे, जो ढूंढ रहे थे आप बहुत दिन से, वो आज आपको मिल गया। तारीखें नोट कर लें, फोटो खींच लें इसका, और साथ साथ इसको कहीं सेव भी कर सकते हैं। इसका लिंक शेयर करेंगे वीडियो को, तो आप सबके पास भेज भी सकते हैं। ये वो ज्ञान होता है जिसमें कि सभी के लिए चाहिए, जिसमें सभी का भला होता है, एक आदमी का नहीं, सबके लिए बहुत अच्छा होता है। कल्याण की भावना से बनाए जाते हैं सबके सब वीडियोस। अच्छा लगा तो लाइक करना, सोशल मीडिया पर इसको स्प्रेड कर देना, फैला देना सबके पास। और हाँ, पहली बार आए थे मेरे चैनल पर तो फिर चैनल को कर लेना सब्सक्राइब, बेल बटन दबाना मत भूलना, ताकि अच्छे अच्छे वीडियो आपके पास आएँ, क्योंकि ये चेंज चल रही है। अभी आपने देखा कि 4 वीडियो आए हैं, इसके बाद अभी 2 वीडियो इसी श्रृंखला में और भी आने हैं। एक परसों आएगा और इसके 2 दिन के बाद आएगा। जल्द मिलते हैं आपसे एक दूसरे वीडियो पर, जो कि वीडियो नंबर होगा 5, और वो भी होगा वास्तुशास्त्र के मुहूर्त से संबंधित। तब तक के लिए दें आप मुझे इजाजत। नमस्कार, धन्यवाद।